अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू स्प्रेड द क्रिएशन। आज हम बनाने जा रहे हैं फ्रोज़न में एक और नई रेसिपी जिसका नाम है चिकन फिंगर्स। सबसे पहले हम इसके इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। यहाँ पे मैंने 300 ग्राम चिकन ली है जिसका ब्रेस्ट पीस का बोनलेस करवा लिया और उसे लंबे लंबे स्ट्रिप्स में कटा लिए। 2 अंडे, कुटी हुई लाल मिर्च, नमक, व्हाइट पेपर पाउडर, विनेगर, जिंजर गार्लिक पेस्ट, कॉर्नफ्लेक्स। सबसे पहले हम इसका मैरिनेशन देख लेते हैं। चिकन लेंगे हम। अब हम चिकन में 1 टेबलस्पून विनेगर ऐड करेंगे। 1 टेबलस्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड करेंगे। 1 टेबलस्पून रेड चिली, सॉल्ट एज पर टेस्ट, 1/4 टीस्पून व्हाइट पेपर पाउडर। अब हम इसे मिक्स कर देंगे। अब हम अंडे में क्रश रेड चिलीज ऐड करेंगे। हाफ टीस्पून व्हाइट पेपर पाउडर ऐड करेंगे, 1 पिंच, और सॉल्ट एज पर टेस्ट। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम चिकन को लेंगे, इसे अंडे में डिप करेंगे और फिर इसे कॉर्नफ्लेक्स में कोट करेंगे। और अब हम इसे ट्रे में रख देंगे। वापस से हम वही प्रोसेस रिपीट करेंगे। पहले इसे अंडे में डिप करना है और फिर इसे कॉर्नफ्लेक्स में कोट करना है। इसी तरह हमें वापस से इसे ट्रे में रखना है। लेकिन एक बात का आप जरूर ध्यान रखें कि इसमें हमेशा गैप रहना चाहिए। अब ये हमने चिकन को ट्रे में रख दिया है और अब हम इसे फ्रीज होने फ्रीजर में रख देंगे। ये देखिए 12 आवर्स हो चुके हैं और हमारी चिकन फ्रीज हो चुकी है। अब हम इसे कंटेनर में रख देंगे। ये जो चिकन है ये अब एक दूसरे से स्टिक नहीं होंगी क्योंकि हमने पहले ही इसे गैप रखकर फ्रीजर में रख दिया था और अब हम एक के ऊपर एक इसे रख सकते हैं। अगर आपको हमारी ये रेसिपी अच्छी लगती है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, और अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।